गांव से दूर एक गहरी घाटी के पास एक विशाल और रहस्यमय जंगल था। उस जंगल में एक पुराना पेड़ था जिसे जीवन वृक्ष कहा जाता था। इस पेड़ की जड़ों से निकलने वाला पानी जंगल के हर प्राणी के लिए जीवनदायिनी थी। लेकिन इस पेड़ के पास एक बड़ा और खतरनाक काला नाग रहने लगा। वह नाग किसी को भी पेड़ के पास नहीं आने देता और धीरे धीरे जंगल के जीव जंतु पानी के बिना मरने लगे। जंगल में हाहाकार मच गया। सबने मिलकर नेवले से मदद मांगी। नेवला पहले ही सांपों से लड़ने में माहिर था। उसने इस चुनौती को स्वीकार किया, लेकिन इस बार यह कोई साधारण लड़ाई नहीं थी। यह लड़ाई जंगल के पूरे भविष्य के लिए थी। नेवला पेड़ के पास पहुंचा। नाग ने उसे आते देखा और गुस्से से फुफकारते हुए बोला, तू कौन है जो मेरी जगह पर आया? यहाँ मेरा राज चलता है। नेवले ने जवाब दिया, यह जंगल सबका है। तुम्हारे आतंक को अब खत्म करने का समय आ गया है। नाग ने तुरंत झपट्टा मारा, लेकिन नेवला पहले से तैयार था। उसने छलांग लगाकर नाग के वार को खाली जाने दिया। लड़ाई शुरू हो चुकी थी। नाग तेज और जहरीला था, लेकिन नेवला फुर्तीला और चतुर था। नाग ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी, लेकिन नेवला हर बार बच निकलता। लड़ाई के दौरान नेवला ने देखा कि नाग अपनी पूंछ का इस्तेमाल कर उसे जकड़ने की कोशिश कर रहा है। नेवले ने मौके का फायदा उठाते हुए पेड़ की जड़ों के बीच छिपने का सहारा लिया। नाग ने नेवले को जड़ों से बाहर खींचने के लिए जमीन पर जोर से हमला किया। इससे पेड़ की जड़ें कमजोर होने लगी। यह देखकर नेवले ने एक चालाकी भरा दांव खेला। उसने नाग को उकसाया, क्या इतनी बड़ी ताकत का इस्तेमाल सिर्फ एक छोटे नेवले के लिए करोगे? हिम्मत है तो मेरा पीछा करो। नाग गुस्से से लाल हो गया और नेवले के पीछे दौड़ा। नेवला उसे पेड़ के चारों ओर घुमाने लगा। इसी बीच नेवले ने एक बड़ी छलांग लगाई और नाग को पेड़ की जड़ों में उलझा दिया। नाग का शरीर जड़ों में फंस गया। नेवले ने अपनी पूरी ताकत लगाकर नाग पर अंतिम वार किया और उसे वहीं खत्म कर दिया। जैसे ही नाग मरा, जंगल में छाई धुंध खत्म हो गई। जीवन वृक्ष की जड़ों से फिर से मीठा पानी बहने लगा। जंगल के जीव जंतु ने राहत की सांस ली। सभी जीव जंतुओं ने नेवले को अपना रक्षक मान लिया। जंगल में शांति लौट आई और जीवन वृक्ष फिर से हरियाली का प्रतीक बन गया। नेवला अब जंगल का नायक था और उसकी बहादुरी की कहानी सदियों तक सुनाई जाती रही।